रामकृष्ण हरे जय शिवराय मित्रांनो आपण आता या ठिकाणी शिवचरित्रकथाकार आणि विश्वविक्रमी कीर्तनकार हरिभक्त हरिभक्तपणे बाजीराव महाराज बांगर यांच्या निवासस्थानी आहेत येथे पहा तुम्ही छत्रपती शिवाजी महाराजांचं शिवाजी महाराजांचं स्मारक उभं केलेलं आहे आणि त्या स्मारकाचं दर्शन घेण्यासाठी दिल्लीवरून नवी दिल्लीवरून डॉक्टर जनार्दन पाटील हे आलेले आहेत त्यांच्यासोबत बाजीराव महाराज बांगर आहेत तर त्यांनी ह्या वर्षी का प्रोग्राम आख ले लागते डॉक्टर जनार्दन पाटिल मैं डॉक्टर जनार्दन पाटिल नई दिल्ली में रहता हूँ चौदह राज्यों के पेशावर से तंजावर के जितने भी अपने स्वजाति भाई हैं उनके लिए मैंने काम किया है अभी हम लोगों ने चौदह राज्यों के लोगों को लेकर एक संगठन का शुभारंभ किया है विश्वभूषण राजेशिव छत्रपति फाउंडेशन नई दिल्ली अभी हम अपने फाउंडेशन के थ्रू हमें पूरे भारत में छत्रपति शिवराय जी को ये दो साल में 400 साल पूरे हो रहे हैं और संत ज्ञानेश्वर महाराज जी का स्वर्ण महोत्सव चल रहा है इसलिए विश्वभूषण माउली संत ज्ञानेश्वर जी विश्वभूषण राजे शिव छत्रपति जी इनका संदेश विश्व को मिलना चाहिए इसलिए भारत भर की एक संदेश यात्रा निकाल रहे हैं उस यात्रा में मुझे सहयोगी चाहिए था क्योंकि मैं पूना में बहुत कम बहुत दिनों से नहीं आया हूँ और इस कार्य के लिए सहयोग चाहिए कौन कौन सहयोगी बन सकता है तन मन धन का और विचार का इसलिए मुझे किसी ने बांगड़ महाराज जी का नाम बोला मैं उनको मिलने आया हूँ अभी हम दोनों महाराजों की संस्था को लेकर आगे पूरे राष्ट्रीय स्तर की यात्रा का आयोजन कर रहे हैं इसलिए अभी शिवनहरी दर्शन करने जा रहे हैं आप सब लोग जो जो शिव स्वाभिमान रखते हैं या वारकरी है आप लोगों को पता होना चाहिए कि हमारी संस्कृति बहुत बढ़िया है इस संस्कृति के लिए प्रचार प्रसार के लिए आप क्या सहयोग कर सकते हैं तन बोलो मन बोलो धन बोलो विचार बोलो आचार बोलो कीर्तन बोलो प्रवचन बोलो या हमारे साथ चलने के लिए बोलो जो जो सहयोग कर सकते हैं आप हमारे साथ जुड़िए यही आपसे प्रार्थना करता हूँ जय हिंद जय जह भारत जय शिवराज धन्यवाद साहिब आता बाजीराव महाराज बोलते हैं काल रिज्याल आणि वास्तविक मला त्यांची सेवा करायला एक रात्रीची स संधी मिळाली मी माझं भाग्य समजू कारण शिवभक्ताची सेवा करणं एक शिवभक्तच जाणू शकतो आणि आज खऱ्या अर्थाने त्यांना घेऊन मला महाराजांच्या जन्मभूमीत जायची संधी मिळते म्हणून आता शिवनेरीवर मी जातो आहे आणि शिवजन्मभूमीचं सगळी शिवनेरी गडाची सगळी पाहणी करून त्यांना शिवजन्मभूमीचं सगळं त्या ठिकाणी शिवायदेवीची आरती असेल महाराजांचं तिथलं सगळं बालपण असेल या सगळ्या गोष्टी मला तिथे सांगायला मिळतील हे माझं भाग्य आहे